बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू माय चैनल जेन्युइन हेल्थ एंड ब्यूटी केयर। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब? और उम्मीद करती हूँ कि सब खैरियत से होंगे। आज मैं आपके लिए जो रेमेडी लेके आई हूँ वो खांसी और दमे से मुताल्लिक है। इसमें अगर आपको खांसी का मसला है या दमे का शिकार हैं आप, तो आप घरेलू नुस्ख़ों से भी अपना इलाज कर सकते हैं। लेकिन अगर आपका मसला बढ़ चुका है तो आपको डॉक्टर से ट्रीटमेंट करवाना चाहिए। तो आज की जो रेमेडी है इसमें हमें शहद चाहिए और काली मिर्चें चाहिए पिसी हुई। शहद दूध और पानी में मिक्स करके भी पिया जा सकता है। और आपने वो दूध या पानी में जब शहद को मिलाना है तो उसको नीम गर्म कर लेना, ठंडा बिल्कुल नहीं यूज़ करना। तो जो है ये जमा शुदा बलगम को तहलील करके सांस की नालियों से खारिज करने में मदद देता है। खांसी एक कॉमन मसला है जो कि बच्चों और बड़ों दोनों को यकसा मुतासर करता है। खांसी की मुख्तलिफ वजूहात हो सकती हैं जिनमें कॉमन कोल्ड, एलर्जी, फ्लू, वायरल इन्फेक्शन, स्मोकिंग, टीबी, दमा, फेफड़ों का सरतान और माहौलियाती वजूहात शामिल हैं। तो शदीद खांसी की सूरत में आपको फ़ौरन डॉक्टर को दिखाना चाहिए। और लेकिन अगर आप मौसमी असरात के सबब आपको हल्की खांसी है तो ये आप कुदरती नुस्ख़ों से अपनी इस खांसी को दूर कर सकते हैं और आपको खांसी में आराम मिलेगा। तो ये जो कुदरती नुस्खे मैं आपको बताने वाली हूँ इससे आपको खांसी से आराम दिलाने में बहुत मुफीद साबित होगा। शहद जो है खांसी और बलगम दूर करने के लिए बेहतरीन कुदरती इलाज है। ये एंटीबैक्टीरियल, एंटीऑक्सीडेंट और मुदाफ़ियाती निज़ाम को मजबूत बनाने की खसूसियात का हामिल है। सीने के इन्फेक्शन और खांसी के इलाज के लिए शहद आज़मुदा और बाअसर दवा है। तो इसको हमने इस्तेमाल किस तरह करना है तो वो मैं आपको बताती हूँ। सबसे पहले आपको एक चाहिए प्लेट जिसमें आपने मिक्सिंग करनी है, तो और एक स्पून चाहिए। तो काली मिर्च मैं डालूँगी 1/4 चम्मच काली मिर्च। 1 छोटा चम्मच हमें चाहिए होगा शहद का। ये बिल्कुल खालिश शहद है मेरे पास, खालिश शहद ही आपने यूज़ करना है। अगर आपका शहद खालिश नहीं होगा तो फिर आपको फ़र्क नहीं पड़ेगा, इसलिए इस रेमेडी के लिए आपको लाज़मी खालिश शहद चाहिए। इसको अच्छी तरह आपने मिक्स कर लेना, यकजान हो जाए अच्छी तरह। और फिर आपने बच्चों को इसके 2 से 3 कतरे चटाने हैं। और अगर आप किसी बड़े को देना है, उसको खांसी का मसला, दमे का मसला, तो आपने 1 छोटा चम्मच, इतना 1 चम्मच आपने उसको दे देना है। और इसके बाद आपने कुछ खाने को नहीं देना ताकि वो उसे गले को लगा रहे। और तकरीबन आधे घंटे तक आपने खाने को कुछ नहीं देना, ना पीने को कुछ देना है। तो ये गले को लगा रहेगा तो इंशाल्लाह आपको खांसी से या दमे से अफाका होगा। तो आप इस रेमेडी को यूज़ करें और मुझे बताएं फिर कमेंट्स में आपको कितना अफाका हुआ है इससे जिनको बहुत ज़्यादा खांसी का मसला हो जाता है, खांसी रुकती नहीं है, तो उन लोगों की खांसी भी इस नुस्खे को इस्तेमाल करने से फ़ौरी तौर पर ख़त्म होती है, फ़ौरी तौर पर फ़र्क पड़ता है और बलगम निकलता है और रेशा ख़त्म होता है। तो आप मुझे लाज़मी कमेंट्स में बताएं। और अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, नीचे लगे बेल आइकन को भी दबा लें ताकि आपको मेरी हर नई आने वाली वीडियो बआसानी मिल सके। अल्लाह हाफ़िज़।